रिटर्न चले जाते हो, सेम है। इसको हिट एंड रन में नहीं कहता है। हिट एंड रन क्या होता है, तुमने ठोक दिया और तुम भाग गए, उसकी जिंदगी तो चली गई, वो हिट एंड रन के केस में आता है। तो आप गलत अफवाहों में मत जाओ, कानून बनाया गया बिल्कुल सही है। मैं भी टूरिज्म वाला हूँ, मुझे मालूम है कानून क्या है। कानून समझो, आपने किसी को ठोका और आप भाग गए, तब आपके ऊपर ये कानून लागू होगा। सर नहीं बताएंगे तो पब्लिक मार देगी सर। सुनोगे मेरी बात, सुनो। किसी वजह से एक्सीडेंट होता है, तुम्हारी वजह से या किसी और की वजह से एक्सीडेंट होता है, उस टाइम पे तुम जाके अपनी सेफ्टी के लिए पुलिस स्टेशन जाते हो। यस सर। पब्लिक से बचने के लिए तुम पुलिस स्टेशन जाते हो। आपके ऊपर हिट एंड कानून, जो नया कानून है वो लागू नहीं होगा। कुछ लोग डायरेक्ट भाग जाते, पुलिस स्टेशन पे जाते, जब वो लागू होगी। देखो भाइयों, क्या होता है जब अपन गाड़ी चलाते हैं ना, दो प्रकार के लोग चलते हैं, एक दारू पीने वाले और एक सही तरीके से। दारू पीने वाले के ऊपर कार्रवाई होगी, मानते हो? जी। दारू पीने वाले के ऊपर कार्रवाई होनी चाहिए। यहाँ पर क्या है, ये कानून जब बनाया गया ना, तो इसको बनाने से पहले काफी बड़े बड़े लोग बैठते हैं। इसमें पुराना कानून ही है। इसमें आप इतना है कि आप यदि किसी को ठोक कर भाग जाते हो, तुम किसी को ठोक के भाग जाते हो ना, तो तुम पे कार्रवाई होगी। जी सर। मानते हो? होना चाहिए। लेकिन आप हमारी सुनिए सर, हमारे हो जाइए सब लोग। 10 लाख का जुर्माना, 5 साल की सजा। अभी मोटरसाइकिल वाला यूं करके हमारे गाड़ी के आगे आ जाता है। अब उसको बचाते बचाते तो भी हमारी गाड़ी लग गई। अगर बाई चांस लग गई, अगर हम उस पे गाड़ी रोक दिए, चौक है या चौराहा कोई है, वहाँ पे रोकते, थोड़ी भी लगेगी तो हमको अधमरा कर देते हैं सर। इसके वजह से हम पकड़ते हैं सर, हमको मार मार के पूरा अधमरा कर देते हैं। भाइयों, तुमको वही बोल रहा हूँ, यहाँ पर तुम्हारी गलती नहीं है। सुनो, ये हमारे साथ भी होता है, तुम्हारी कई बार यहाँ पर गलती नहीं है, यहाँ पर एक है। अब उस टाइम पे क्या करते हो, अपनी सेफ्टी के लिए चले जाते हो। में हम भागते हैं, इसीलिए कोशिश करो। सुनो, क्या होता है ऐसे माहौल में, यदि समझो थोड़ा बहुत कट लग जाता है, कुछ होता है, वो बंदा इंजोर्ड हो गया, उसको कोई नजदीकी हॉस्पिटल लेके जाओ, तो भी आपके ऊपर पुलिस कार्रवाई नहीं करेगी। नहीं करेगी। करती है सर, करती है। हमको पैसा भरना पड़ जाएगा सर। पहली बात सुनिए सर, सुनिए सर, चलो सर, हमारी क्या है, अगर पैसा है तो हम